होली स्पेशल, रंग जो दिल पर चढ़ गया। होली का दिन था और गांव की गलियों में ढोलक की थाप गूंज रही थी। हवा में गुलाल उड़ रहा था और हर चेहरा रंगों से सराबोर था। पर इस शोर और भीड़ से दूर अपने घर की छत पर चुपचाप खड़ी थी नैना। उसे रंगों से नहीं बल्कि उन पुरानी यादों से डर लगता था जिनसे उसका पीछा नहीं छूट रहा था। पिछले साल होली पर ही उसका दिल टूटा था, इसलिए उसने तय कर लिया था कि इस बार न वो रंग लगाएगी और न ही किसी को अपने दिल के करीब आने देगी। तभी नीचे से एक जानी पहचानी आवाज आई जो नैना को नीचे बुला रही थी। वो आवाज आरव की थी, जो बचपन से उसका दोस्त था, पर पिछले 1 साल से दोनों के बीच एक अजीब सी खामोशी पसर गई थी। नैना ने उस आवाज को अनदेखा कर दिया, पर अगले ही पल उसे अपने पीछे किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ। कोई पीछे से बहुत धीरे से बोला कि इतना भी क्या गुस्सा कि रंगों से भी रिश्ता तोड़ लो। नैना मुड़ी तो सामने आरव खड़ा था। उसके हाथ में गुलाल था और आंखों में वही पुरानी शरारत थी, पर आज उन आंखों में एक गहरी सच्चाई भी झलक रही थी। नैना ने सख्ती से कहा कि मैं नीचे नहीं आऊंगी। आरव मुस्कुराया और बोला कि ठीक है, तो फिर होली यहीं मना लेते हैं। उसने बहुत हल्के से नैना के गाल पर गुलाल लगा दिया। नैना चौंक गई, पर उसे गुस्सा नहीं आया। आरव ने धीमे से कहा कि तुम्हें पता है, रंग सिर्फ चेहरे पर नहीं चढ़ते बल्कि कभी कभी दिल पर भी चढ़ जाते हैं, और पिछले साल मैंने जो कहा था वो मजाक नहीं था। नैना की आंखें नम हो गईं और उसने पूछा कि तो फिर 1 साल क्यों लगा दिया ये कहने में। आरव ने जवाब दिया, क्योंकि मुझे डर था कि कहीं मैं तुम्हें खो न दूं, पर आज लगा कि अगर नहीं कहा तो खुद को खो दूंगा। नीचे से ढोल की आवाज और तेज हो गई थी, पर ऊपर उन दोनों के बीच एक सुकून भरी खामोशी थी। फिर नैना ने खुद आगे बढ़कर आरव के चेहरे पर गुलाल मल दिया और कहा कि होली है और शायद इस बार मेरा दिल भी रंगने का मन है। आरव ने धीरे से उसका हाथ थाम लिया। चारों तरफ रंग उड़ रहे थे, पर इस बार रंग सिर्फ हवा में नहीं थे बल्कि 2 दिलों में गहरे उतर चुके थे। उस दिन होली सिर्फ एक त्योहार नहीं रही बल्कि एक खूबसूरत नई शुरुआत बन गई। आप